इसे हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। बुलडोजर जमीन को समतल करने और मिट्टी हटाने में काम आता है। यह खेतों, सड़कों और बिल्डिंग बनाने की जगहों पर बहुत उपयोगी होता है। देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। इसे हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। यह बड़ी बाल्टी जैसी मशीन होती है जो मिट्टी और पत्थर खोदती है। इसे नदी, पहाड़ या निर्माण स्थल पर खुदाई के काम में इस्तेमाल किया जाता है। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर ट्रक। इसे हिंदी में सीमेंट मिक्सर ट्रक कहते हैं। यह ट्रक सीमेंट, पानी और रेत को मिलाकर कंक्रीट बनाता है। इससे तैयार कंक्रीट सीधे बिल्डिंग या सड़क बनाने की जगह पर पहुंचाई जाती है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे हिंदी में मलबा ढोने वाला ट्रक कहते हैं। यह मिट्टी, रेत और पत्थर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। इसकी बड़ी डिब्बेनुमा बॉडी ऊपर उठकर सारा मलबा आसानी से गिरा देती है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। इसे हिंदी में क्रेन कहते हैं। क्रेन ऊंची जगहों पर भारी सामान उठाने और रखने में मदद करती है। बड़ी इमारतें और पुल बनाने में क्रेन बहुत जरूरी होती है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। इसे हिंदी में सड़क बनाने वाला रोलर कहते हैं। यह जमीन को दबाकर सड़क को मजबूत और सपाट बनाता है। रोलर के भारी पहिए मिट्टी और तारकोल को बराबर कर देते हैं। देखो बच्चों, ये है लोडर। इसे हिंदी में लॉडर कहते हैं। लॉडर मिट्टी, रेत और पत्थर को ट्रक में भरने में मदद करता है। इसकी बड़ी बाल्टी सामान उठाकर बहुत जल्दी काम पूरा कर देती है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। इसे हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। यह ऊंची इमारतों में सीमेंट ऊपर तक पहुंचाने में मदद करता है। इसकी लंबी पाइप सीमेंट को सीधा ऊपरी मंजिल तक भेजती है। देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। इसे हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। यह बहुत ऊंची इमारतों के निर्माण में इस्तेमाल होती है। टावर क्रेन बहुत ऊंचाई से भारी सामान को इधर उधर रख सकती है। देखो बच्चों, ये है फॉकलिफ्ट। इसे हिंदी में सामान उठाने वाली गाड़ी कहते हैं। यह भारी बॉक्स या सामान को एक जगह से दूसरी जगह रखने में काम आती है। ये ज्यादातर गोदामों और फैक्ट्रियों में काम करती है। बच्चों, अगर आपको ये सारी मशीनें पसंद आईं, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।